ये छोटा बिल्लू और पापा गांव में जाते हैं। तभी ये सभी लोग छोटी छोटी गाड़ी से खेल रहे थे। तो ये पापा पर्स बताता है कि अपने पास पैसे नहीं है। तो ये छोटा बिल्लू खूब रोता है और ये बड़ा बिल्लू खाना लाकर देता है तो खाना भी नहीं खाता है। तभी घर लाकर इस छोटे बिल्लू को ये बड़ा बिंदु समझा देता है और काम की तलाश में जाता है और खूब मेहनत करता है और खूब काम करता है और पैसे लेकर दौड़ के जाता है दुकान पर। तो दुकानदार बोलता है कि इतने पैसे में गाड़ी नहीं आएगी। तभी ये बड़ा बिल्लू, अरे रुक जा बेटा, मैं बजरंगबली हूँ जो इस बार एग्जाम में पास होना चाहता है। वह इस वीडियो को लाइक करे और सब्सक्राइब करे और अपने 5 अच्छे मित्रों को शेयर करें और जाते जाते कमेंट में जय श्री राम लिखें। तभी तेरा बिगड़ा काम बनेगा। जय श्री राम। उदास होकर वापस आ जाता है।